ये खैरपुर मलिया का इलाका है। ये आज बहुत तेज़ हवा चल रही है, जैसे कि तूफान आया हुआ है। बहुत सख्त हवा है, तेज़ हवा चल रही है। बहुत ज़्यादा गर्मी थी यहाँ पे। लाहौर का इलाका है, सख्त गर्मी थी, लेकिन आज मौसम बहुत अच्छा हो गया है। ये हवा चल रही है और जैसे कोई तूफान आ रहा है। बड़ा खूबसूरत मंजर है ये बाकी खेत वगैरह हैं, साथ ही जो भी खेत शेत लगाई है, ये हमारी रिंग लगी है और उसमें दूसरी तरफ कुछ और फसलें भी लगी हैं। बहुत खूबसूरत मंजर है ये। हवा जो है वो इतनी ज़ोर की चल रही है कि बिल्कुल खड़ा नहीं रहा जा सकता। बहुत तेज़ हवा चल रही है।